बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके सामने एक और बहुत ही मज़े की सूप की रेसिपी लेके आई हूँ। वो है पालक का सूप यानी स्पिनच सूप। आप सोच रहे होंगे कि पालक का सूप मज़े का होगा कि नहीं। बिलीव मी, बहुत ही मज़े का होता है और बहुत इजी बन जाता है। तो वो लोग जिनमें आयरन की कमी है उनके लिए बेस्ट है। अगर उनसे पालक ऐसे नहीं खाया जा रहा तो वो सूप बना के तो इसके ज़रिए पालक ले सकते हैं। बहुत ही इजी है। सबसे पहले ये देखें, मैंने एक सॉस पैन लिया है। इसके अंदर मैं डालूंगी पालक उबली हुई और पीसी हुई है। ठीक है, ये 4 टेबल स्पून मैंने लिए। यहाँ पे ये देखें, मेरे पास चिकन की यखनी है 2 कप्स। अगर आपके पास चिकन की यखनी नहीं है तो आप पानी के अंदर चिकन क्यूब भी डाल सकते हैं। उसको डाल के थोड़ी देर रख दें, डिज़ोल्व हो जाएगा, फिर वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे है मेरे पास ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च 1/4 टीस्पून। यहाँ पे है नमक यानी सॉल्ट 1 टीस्पून। ये इसमें डाल देते हैं और इसको गर्म होने के लिए रख देते हैं। स्टेप 2 करते हैं। एक फ्राइंग पैन ले लें, उसके अंदर 2 टेबल स्पून बटर के डाल दें यानी मक्खन के। इसका मेल्ट होने का वेट करते हैं। जैसे मेल्ट होगा फिर इसमें नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट्स है वो हम डालेंगे। बटर जो है वो मेल्ट हो चुका है। इसके अंदर मैं डालूंगी 2 टेबल स्पून ऑफ ऑल पर्पस फ्लावर यानी मैदे के 2 टेबल स्पून और इसको भून लेंगे। इसको लो फ्लेम पे हम 2 से 3 मिनट के लिए भून लिए। इसको लो फ्लेम पे रख के 2 से 3 मिनट के लिए भून लेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे 1 कप ऑफ मिल्क यानी 1 कप दूध का और इसको हिलाते जाएंगे ताकि ये गुठलियाँ जो हैं वो ख़त्म हो जाए और स्मूथ सी एक पेस्ट रेडी हो जाए। अब मैं इसको थोड़ा सा थिक कर लूँगी। बिल्कुल फ्लेम जो है वो लो पे रखनी है। अगर आप मीडियम करेंगे या हाई करेंगे तो इसमें गुठलियाँ बहुत ज़्यादा बन जाएंगी, फिर आपको हैंडल करना मुश्किल होगा। अब हम पालक वाले अमेज़े में इसको डाल देंगे और साथ साथ हिलाते जाएंगे। अब मैं इसकी फ्लेम मीडियम पे कर ली है, तो हम मीडियम फ्लेम पे रख के इसको कुक करेंगे। हमने इसको जितना गाढ़ा रखना है। यहाँ पे ये देखिए, मैंने 2 टेबल स्पून ऑफ क्रीम लिए, फ्रेश क्रीम। इसको मैंने यखनी के अंदर मिक्स कर लिया, ठंडी यखनी के अंदर, और इसमें डाल देंगे। इससे सूप जो है वो बहुत ही क्रीमी बनेगा। यहाँ पे देखिए, मैंने एक फ्राई पैन में कुकिंग ऑयल डाला है। इसमें हम ब्रेड के पीसेस लेके फ्राई करेंगे। बेशक आप ब्राउन ब्रेड ले लें या वाइट ब्रेड ले लें, जो आपको अच्छी लगती है। इसको हम क्रिस्पी कर लेंगे। क्रिस्पी और ब्राउन कलर का होना चाहिए इसको। ऑयल अच्छा से गर्म हो, उसके बाद फिर आप इसको मीडियम फ्लेम पे रख लें। मीडियम फ्लेम पे रख के फिर आप इसको फ्राई करें। साथ साथ इसकी साइड चेंज करते रहें ताकि ये ज़्यादा बर्न ना हो जाए। ये देखिए, ये बहुत ही क्रिस्पी रेडी हो गया। 1 से 2 मिनट इसको लगे। ये देखिए, हमारा सूप भी गाढ़ा हो चुका है। अब फ्लेम बंद कर देते हैं। ये देखिए, हमारे लिए बहुत ही मज़े का यमी सा सूप रेडी है। इसके ऊपर थोड़ी सी मैंने व्हिप्ड क्रीम डाली है। अब जो स्लाइस थे वो इसमें जो फ्राई किए हुए थे वो थोड़े से डालते हैं।
आप इसको लाजमी ट्राई कीजिएगा, मुझे बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, सब बेल आइकन है उसको लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी रेसिपी अपलोड करे वो आप तक आई। ये टोटली फ्री है। अल्लाह हाफिज़।